नमस्कार, मैं हर्ष कुमार आयुर्वैदिक प्रैक्टिशनर अज तुहानू थायराइड का घरेलू नुस्खा दसन जा रहा हाँ। इन्ना खांसी टॉन्सल सब ठीक हो जाते हैं। ये की करना, तुसीं 4 चीज़ां लैनियां कुट्टण वास्ते। इनू कुंडी डंडे च कुट्टना है। चारे चीज़ां 20-20 ग्राम लैनियां। 20 ग्राम काली मिर्च, 20 ग्राम सुंड, 20 ग्राम मगा ते 20 ग्राम बेड़े। इन्हों चंगी तरह कुट लेना आ। उस तो बाद जो ये रल जाए, चारे चीज़ां रला लैनियां ते पंजवीं चीज़ आ ऐड करनी आ, परवाल पिष्टी 10 ग्राम। ये किसी भी पंसारी की दुकान तो तुहानू मिल जूगी। फिर 5 चीज़ां रला लैनियां आ ते रोटी खाण तो पहले शहद दे विच 1 ग्राम पाउडर मिक्स करके मगरों कोसा पानी पी लेना आ। 2 टाइम लैनी आ, सवेरे ते शाम नूं। इस विच बाजार दीयां चीज़ां नहीं खाणियां। तली हुई चीज़, चार पकौड़ा समोसे का परहेज रखना आ। सिर्फ और सिर्फ गर्म पानी का इस्तेमाल करना आ। ते जे किसी बच्चे की उम्र 15 साल तो घट है, फिर 1/2 ग्राम कुड़ी का सेवन करना है शहद च मिक्स करके। खानी रोटी तो पहले आ। रोटी भुख रख के खाओ, पानी ज़्यादा पियो ते लंबा जियो। जय श्री धन्वंतरी महाराज की।